thank you, Nadita. It's been a pleasure coming over here. Tariq Saab have very kindly aapko ek journey ka bataya. To journey ke beech mein, Tariq Saab ye bhul gaye, ki us journey ke beech mein, I was a pillar with Tariq Saab. And we took the chamber from strength to strength. We went to the very first expo. We were invited by Pervez Musharraf, the president of Pakistan at the time. And we had a fantastic time. And chamber, people came to know what chamber was all about. And under the leadership of Tariq Saab and the guidance of Sarangar Pervez, who used to be the previous president, the chamber name beginning to sink in. And we went and signed MOU with Tariq Saab in Karachi Chambers of Commerce. Then we were in Lahore. We signed it in Lahore. And then in Islamabad. And chamber start getting stronger. And the name went around, and with the time, things improved in a nicer way with the momentum of the people who started the chamber. Mashallah, it's gone into young blood now, and we have a dynamic team of the chamber, and I can see they will take it to the height. And the vision of Sardar Shakpur Saab and his team, I've been watching him from 3 years, and he has only one thing in mind, that he need to take this thing to the heights, not saying it, practically he'll be doing it. And he will inshallah do it, and he's a wonderful person, and please support him. Thank you. Thank you very much, Nadeem Saab, for giving me the opportunity to say a few words. I joined UKPCCI in 2000. I come back from States bankrupted. And when I came over here, we had a general secretary by the name of Ikram Khan, who insisted that I should join the chamber to get my business started back in UK. I insisted that I can do that because I was a broken man, and I think my days were over. But he insisted, and I came in. When I came into the chamber, had 24, 25 members. When I looked deep into the chamber activities, I figured it out that it was a closed shop setup where they would just invite the ministers from Pakistan, and about 10 to 15 people would get together and take them to the dinners and things of that nature. And other people were not invited to join the chamber. So what I did was that I opened up the chamber from 25 members, we went to almost 850 paid members over the period. Over the period of 3 years. And after that, because obviously we have our elections and things like that, and opportunity had to be given to the younger generation coming behind us. So I moved on, and I'm very delighted and pleased that Shahid Mirza called me about 3 hours ago, and he said, we are holding a chamber get together, and it would be very nice if you could join us. I had all my children and grandchildren there. So I said, because I have an association with UK Pakistan Chamber of Commerce and Industry, I couldn't refuse it. My kids and family said, you must go and join them. So thank you, Shahid, for bringing over here. Finally, I wish all the best to all the Pakistani organizations who are doing a great job, and also to UK Pakistan
Chamber of Commerce and Industry. I have no doubt that they will be progressing leaps and bounds under the leadership of Sir Prasad. Thank you very much. आप ज्यादा ले सकते जीरो अब उसमें तो जो साहब एक शेर ही सुना सकता हूँ वो भी जिंदगी में कि हासिल है कुन है ये जहान है खराब और यही मुमकिन था इतनी मुझे लगता है। वाह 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 क्या बात है। मैं जी वो बारिश का पहला कतरा हूँ जिसको पोलिया बनाना तो नहीं आती मगर मैं कढ़ाई बनाना सिखा सकता हूँ। बहुत शुक्रिया। मैं आज दो लोगों में बैठा हुआ था, एक साइड पे तारिक साहब बैठे हुए थे, एक साइड पे सरदार सत्तर साहब। उनकी एनर्जी चेक कर रहा था मैं कि ये लोग क्या चाहते हैं, पहले क्या चाहते थे अब क्या चाहते हैं। तो मालूम हुआ कि पहले भी पाकिस्तान था आज भी पाकिस्तान है। मैं बड़ा खासदार साहब भी हूँ, मैंने दो तीन ऑर्गेनाइजेशन के साथ यहाँ पे काम किया, फिर उनको मदद कर दी क्योंकि जब मुझे पता चला कि ये तस्वीरें ज़्यादा खींची जाती हैं अपनी वसायल को देखे जाते हैं। तो फिर सरदार साहब से एक दफ़ा मेरी बात हुई, मैं 20-25 साल से जानता हूँ। तो जब इनकी मैंने वो अलवरी देखी और उनके अंदर मैंने वो कशन देखी तो मुझे पता चला कि यहाँ पे हम कम अज़ कम उस सब में खड़े हो सकते हैं कि मरने से पहले या मरने के बाद भी अल्लाह को ये कह सके कि हम ये अपनी कोशिश ज़रूर। मैंने नाम नहीं लिए, आरिफ भाई बैठे हैं, आसिफ भाई, राशिद साहब, शाहिद अख्तर साहब और वैसे साहब से। मैं जी बारिश को पहला कह रहा हूँ जो कि चैप्टर का बायस बना। अब बारिश के जो पहले कतरे हैं कभी कभी तो वो बड़े अच्छे कामयाब हो जाते हैं, कभी कभी राजधानी में चले जाते हैं, मगर होते हैं वो पहले कतरे। तो कम अज़ कम एक वादा कर सकते हैं हमसे कि जितने भी भाई यहाँ पे बैठे हुए हैं जो इनके मकासद हैं, कम अज़ कम एक बात साबित है कि हम एक भाई हैं, हमें कबीला है और हमें कबीला रहेंगे इंशाल्लाह। हम लोग आपसे सीखेंगे, हम सिखाने की पोजिशन में है नहीं, सीखेंगे आपसे और कोशिश करेंगे कि मरने से पहले एक दफ़ा जब शीशा देखें तो ये ना कह सके कि इस चेहरे को देखे कि अल्लाह मुझे शर्मिंदगी हुई। अपनी पूरी कोशिशों के साथ आपसे बहुत शुक्रिया। तीन मिनट खत्म हो गए। शाहिद अख्तर, मैं यूके पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ फॉर द लास्ट अबाउट 5 ईयर्स अटैच्ड हूँ और इन 5 सालों में जिस तरह मैंने चैम्बर को एक्सपेंड होते देखा और जिस तरह लोगों का इंटरेस्ट उसमें देखा, आई एम रियली प्लीज्ड टू से कि टाइम के साथ चैम्बर ने बहुत सी चीज़ें इम्प्रूव की। और अभी रिसेंटली जो हमारा बोर्ड नया बना है, इस बोर्ड में बहुत से नए लोग शामिल हुए और आई होप के अंडर द लीडरशिप ऑफ सरदार शफकत विल बी एबल टू डिलीवर मोर टू आवर बिजनेस कम्युनिटी। हमारी इस ऑर्गेनाइजेशन को अगर आप देखें तो इट्स बीन ओवर 40 इयर्स ये कम्युनिटी की खिदमत कर रही है और आज नदीम साहब के साथ जिस तरह हमने लोगों की मोहब्बत देखी और जिस तरह इन्होंने पास्ट में काम किए, उनके हमारे साथ एक दफ़ा इन्होंने पाकिस्तान का भी विज़िट किया और उस विज़िट के दौरान भी ही हैज़ रियली प्रूव दैट ही इज़ वेरी एनर्जेटिक और इन्होंने चैम्बर के लिए और बहुत सी चीज़ें हैं जो कि आप देखेंगे कि जल्दी ये इंट्रोड्यूस करेंगे। हमारी नई टीम ने जो हमारी नई टीम है इसमें सरदार शफकत साहब ने रिसेंटली वुमेन विंग और स्पोर्ट्स विंग्स की एडिशन की है और इन एडिशन टू बीइंग अ पार्ट ऑफ बिजनेस फॉर एवरीबडी इंशाल्लाह इसमें स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज़ और वुमेन विंग के लिए भी जो एक्टिविटीज़ हो सकती हैं उम्मीद है वो भी शामिल होंगी और इससे चैम्बर के मेंबर्स में और इजाफा होगा एंड वी विल बी एबल टू इंशाल्लाह डिलीवर मोर टू द कम्युनिटी। मेरी तरफ से नदीम भाई को बहुत बहुत शुक्रिया एंड फॉर इनवाइटिंग ऑल ऑफ अस और आई होप वी बी एबल टू कंट्रीब्यूट मोर टू द चैम्बर। बहुत शुक्रिया। थैंक यू। आर्टिस्ट के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं होता, उनको हम स्पेशली आपको सुनाने के लिए बुलाए हैं। प्लीज आई रियली अप्रिशिएट, थैंक यू वेरी मच, आप बहुत अच्छे। चलो बिस्मिल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद।
पाकिस्तान जिंदाबाद। नहीं वो आओ जी चलो जी।